इस मासूम से दिखने वाले कुत्ते को पहचानने में आप गलती न कीजिएगा। दरअसल यह प्रबल काम वासना की इच्छा रखने वाला एक हवसी कुत्ता है। यह संभोग के नशे में इतना डूब गया है कि यह अपने मालिक के भेड़ों के साथ भी गलत हरकतें करता है। वैसे इस कुत्ते को लाया गया था भेड़ों की देखभाल करने के लिए, परंतु जब इसकी नजर सुंदर भेड़ों पर पड़ी, इसकी नीयत खराब हो जाती है और फिर यह दरिंदा उन भेड़ों के साथ ही संभोग करने की कोशिश करता है। हालांकि इसकी बीवी घर पर इंतजार करती है, परंतु यह अपने बीवी से प्यार करने के बजाय उस पर गुस्से में घुर्राता है और सफेद भेड़ों पर गलत नजर रखता है। इसलिए मालिक कुत्ते की हरकतों से परेशान होकर अपने भेड़ों को नुकीला सुरक्षा कवच पहनाता है ताकि भेड़ों की समाज में इज्जत बची रहे। परंतु मालिक को अपने कमीने कुत्ते पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है।